अस्सलामुअलैकुम। नकवी पोल्ट्री फार्म से बासित नकवी अर्ज़ कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ तमाम फार्मर्स खैरियत से होंगे। ये माशाल्लाह से बोवंस ब्राउन का तकरीबन 1 माह का चूज़ा हमारे पास अवेलेबल है। अभी इसकी एज 24-25 दिन है। ये हम फार्मर्स को 1 माह का पूरा करके देंगे। 1 माह के चूज़े की प्राइस 450 है। मुकम्मल हेल्दी और वैक्सीनेटेड चिक्स हैं माशाल्लाह। बोवंस ब्राउन दुनिया की सबसे ज़्यादा अंडे देने वाली नस्ल है ब्राउन एग में। 96% 96% तक माशाल्लाह अंडा देने की सलाहियत रखती है। हमारे फार्म की लोकेशन पेशावर चारसदा रोड है। इसके अलावा कार्गो की सर्विस पूरे पाकिस्तान में दस्तयाब है। स्क्रीन पे मौजूद व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके आप फार्मर्स मज़ीद मालूमात और अपना आर्डर बुक करवा सकते हैं। बहुत शुक्रिया।